ये लड़की इस ऑटर को खाना खिला रही थी, लेकिन गलती से उसने खाना इतना ऊपर फेंक दिया कि बेचारा ऑटर उस तक पहुंच ही नहीं सकता था। छोटू ऑटर बार बार कूदने लगा और पूरी कोशिश करने लगा ताकि उस खाने को पकड़ सके। लड़की मजेदार नजारे को देखकर हंसने लगी, उसे रोकने की कोशिश की, लेकिन छोटू ऑटर बहुत जिद्दी था। वो पानी के नीचे गया और ऊपर जोर से कूदा और इस बार भी वो खाने को नहीं पकड़ सका। फिर लड़की के पास गया और शर्मिंदा हो और लड़की को अच्छी अच्छी ट्रिक्स दिखाकर खाना मांगने लगा और आखिर में लड़की ने भी उसे थोड़ा एक्स्ट्रा ट्रीट दिया।